ये देखो मेरे कैक्टस पे भी बेबी प्लांट आए हुए छोटे छोटे। ये देखो इसमें एक दो तीन चार हैं ये भी सारे मैंने इसी से निकाल के अलग अलग ये वाला इतना बड़ा इसमें लगा हुआ था पहले गोवा बड़ा बारिश हुई इसमें इनको बारिश का पानी थोड़ा लग गया फुल सन में रखने पड़ते हैं। जब बारिश आती है तब मैं लगता हूँ अब